देखो दोस्तों, ये लड़का ट्रेन के आसपास घूम रहा है। ये क्या देख रहा है कि पहिए के नीचे दो लकड़ी के गट्टे लगे हुए हैं। ये बोल रहा है कि नीचे से यहाँ पर ट्रेन मास्टर को बताने की कोशिश करता है। ये इधर आता है तो गाँव ट्रेन के नीचे खड़ी। ये वो लड़का उसे बचाने की कोशिश कर रहा है कि अगर इसे बचा लिया तो आगे इसे भगा देता है।